हेलो दोस्तों, ये मेरा पहला मॉक है 100 डे 100 मॉक का। और आज देखते हैं मेरा स्कोर क्या आया है। जो मेरा स्कोर है वो थोड़ा जीके में कम है और मैथ थोड़ी हमने कम अटेम्प्ट की थी, तो देखते हैं अपना स्कोर। और डेली 100 मॉक 100 चैलेंज को आप लोग देखेंगे, 100 डे 100 मॉक को। तो मेरा स्कोर देखेंगे आज का। तो मेरा स्कोर आया है 140, जो कि रीजनिंग में आया है 42.5, जीके में आया है 24 और मैथ में आया है 36.5 और इंग्लिश में आया है 37.5। टोटल आया है 140.5। ठीक है, तो देखते हैं किसमें कितने गलत हुए हैं मेरे। जो कि एवरेज स्कोर है 116 है। क्या है? एवरेज स्कोर 116 है। ये टेक्स्ट बुक पर हमने मॉक दिया है। तो रीजनिंग में मेरे 3 गलत हुए हैं, जीके में मेरे 8 गलत हुए हैं और मैथ में 3 और इंग्लिश में 5 गलत हुए हैं। तो मेरा ये है आज का स्कोर। और मिलते हैं नेक्स्ट मॉक में, मिलते हैं कल। ओके, थैंक यू।